इंस्टाग्रामवर ओळख उलक झाली ओळखीचे रूपांतर प्रेमात झाले आणि याच प्रेमातून पंजाबमधील तरुणीने थेट रत्नागिरी गाठलं रत्नागिरीत येताच आपली फसवणूक झाल्याची बाब या तरुणीच्या लक्षात आली रत्नागिरीतील एका दुकानदाराकडे आपली व्यथा या तरुणीने मांडल्यावर त्याने तात्काळ पोलिसांना कळवले आणि हा गंभीर प्रकार समोर आला या संपूर्ण प्रकरणात पोलिसांनी तरुणीच्या घरच्यांशी संपर्क केला दरम्यान तरुणी तिच्या पंजाबमधील गावी आता परतली आहे तर या तरुणीला फसवणाऱ्या तरुणाविरोधात पोलिसांनी गुन्हा दाखल केला असून त्याबाबतचा शोध देखील सुरू असल्याचं पोलिसांनी सांगितलं आहे मुलींना फसवणारे रॅकेट तर रत्नागिरीत कार्यरत नाही ना, ना याची सखोल चौकशी करण्याची मागणी आता सकल हिंदू समाजाच्या वतीनं करण्यात आली आहे आणि आत्ता आपल्या जी सुसंस्कृत आपण आजपर्यंत म्हणतोय आज काय घडतंय की एक मुलगी चंदीगडवर नाही येते आणि तिच्याबरोबर ह्या सगळ्या गोष्टी होत आहेत की तिला पैसे पुरवले जातात आणि तिला आणलं जात आहे रत्नागिरीत आणि रत्नागिरीत आणून काय तिच्यावर केलं आहे आपल्याला माहीत नाही आज तिचं सुदैव असं आहे की तिला कोणतरी आपल्यापैकी हिंदू लोक मिळाले आणि त्यांनी तिला वाचवलं या सगळ्या प्रकारापासून आज जर ती त्या मुलांच्या तावडीत सापडली असती तर आज अस काय झालं असतं ह्याची दखल आपण सगळ्यांनी घ्यायला पाहिजे आणि ह्याचं कोण बोलविता धनी आहे म्हणजे ह्या मुलीला हे जे वागवलं गेलेलं आहे त्या मुलांकडनं ह्याच्या मागे कोण आहे हमारी एक साल से बात चल रही थी मीन्स हम दोनों की बीच बहुत अंडरस्टँडिंग थी उसने म्हणजे दोन महिनो सी कॅरा कि शादी कर लेते शादी कर लेते मैं मान नहीं रही थी फिर उसने मुझे बहुत फोर्स किया फिर मैंने कहा हाँ हम कर लेते शादी पहले तो उसने मुझे कहा दो महीने बाद कर लेते हैं फिर फिर उसने मुझे बोला दस पंद्रह दिन बाद कर ले फिर मुझे बोला कि आज ही आ जाओ आज ही शादी कर लेते मैं फिर मान गई फिर उसने मैं शाम को घर से निकली साढ़े सात बजे और उसने मेरे सारे टिकट के पैसे उसने मुझे मना कर दिया था कहता कि ना आप पैसे मत देना मैं पैसे दूँगा फिर मैंने उसकी बात मान ली फिर जब मैं लखनऊ चंडीगढ़ से लखनऊ पहुँची फिर उसने मुझे कहा अपना सिम कार्ड फेंक देना मुझे उसने अपनी कसम दी थी कि अपना प्लीज़ सिम आपको मेरी मैंने फेंक दिया फिर सिम कार्ड फिर उसके बाद क्या हुआ मैं किसी दूसरे के फ़ोन से नेट वग़ैरह लेके मैं उससे बात करती थी फिर वो मुझे कह रहा था आप जल्दी जल्दी आ जाओ मुझसे वेट नहीं हो रहा जब मैं उधर पहुंची रत्नागिरी पहुंची तब कोई लड़की बोल रही थी उसके उसी के ही नंबर से कोई लड़की बोल रही थी और वो लड़की कहती कि ना ये तो किसी उसने अपना नाम मुझे पूरा हर्ष यादव कुमार बताया था पर ये सच नहीं था वो एक फ्रॉड था उसने मुझे फेक आईडी डी बना के मुझे मैसेजेस किए थे वो मुझसे एस क्या हुआ उसने पूरा बताया कि वो ना अपने किसी फ्रेंड की हेल्प कर रहा था कहता कि ना मेरे फ्रेंड ने ही बोला था आपको मैसेजेस उस कॉलिंग में उसका फ्रेंड बोलता था और मैसेजेस में वो मुझे मैसेजेस करता था और मुझे पता ही था ऐसा सब कुछ हो रहा था वीडियो कॉल मैंने उसे इतनी बार फोर्स किया ना मैं क्या एक साल हो गया हमारे हमारे प्यार को तो एक बार वीडियो कॉल कह रहे नहीं नहीं करनी मैंने वीडियो कॉल जब मिलेंगे ना तभी हम मीन्स एक दूसरे को आपस में देख लेंगे हाँ उसने अपनी फेक फ़ोटोज़ भेजी थी मुझे आई का नाम पी वी टी डॉट ज़ीरो वन टू टू था इन आई का नाम ही यही था पी वी टी डॉट ज़ीरो वन टू टू, टू। उस हाँ नाम उसने मुझे अपना पूरा हर्ष यादव कुमार बताया था और ये ये बताया था कि मेरे पापा पॉलिटिक्स में और मेरी मम्मा भी पॉलिटिक्स में है और मैं दिन में कॉलेज जाता तो, हूँ मेरा सेकंड ईयर बिजनेस मैनेजमेंट में कॉलेज है और दिन में मैं कॉलेज जाता तो, हूँ फिर बाद में मैं अपने पापा की फैक्ट्री चलाता हूँ डीजल की हाँ जी पढ़ी लिखी पर उसके प्यार में इतनी पागल हो गई थी कि बस क्या बताओ इतनी बड़ी गलती होगी मैं मुझसे अपनी ज़िंदगी में अब ये गलती मैंने कभी नहीं करनी मैंने भी एल एल भी करनी और लॉयर जज बनना और अपने मम्मा पापा का नाम रोशन करना रत्नागिरी में पहुंची फिर मैं उस, उसको मैंने आधे डेढ़ घंटे तक मैं उसको इधर उधर ढूंढती रही मैं क्या कहाँ पे कहाँ पे उसने मेरा सिम भी निकलवा दिया था फिर मैंने किसी और लड़की बैठी थी उसको बोला कि मुझे प्लीज़ हॉटस्पॉट दे दे मैं उससे बात करें फिर मैंने उससे इतने मैसेज जेस्ट किए इतने कॉल्स के उठाया नहीं फिर बाद में जब सिंपल कॉल की मैंने तब जाके कि किसी लड़की ने उठाया नहीं वो कह रहा था मैं लेने आऊँगा साढ़े सात बजे मैं जल्दी आ जाऊँगा पर वो आया नहीं उसके बाद क्या हुआ मैं ना मेरे पास पैसे थे ना कुछ था मेरे पास मैं फिर इधर उधर गई मैं क्या जॉब के लिए ढूंढती हूँ क्या पता पैसे आ जाए मेरे पास मैं घर वापस जा सकूँ फिर एक मोबाइल की शॉप में गई उधर के भैया इतने अच्छे थे उन्होंने मेरी सारी प्रॉब्लम पूछी उन्होंने मेरी हेल्प की और पुलिस को बताया और जब पुलिस उस लड़के को लेके आई उसे सब अपना सच कबूल कर दिया कि मैं अपने मुंबई में मेरा एक फ्रेंड है अयान वो हर्ष कोई था नहीं फेक नेम था वो मेरा फ्रेंड है अयान उसकी मैं हेल्प कर रहा हूँ मैं उसके कॉन्टेक्ट में जब लास्ट टाइम जब लड़की बात कर रही थी तब तक हाँ। वो कह रही थी मैं आउट ऑफ स्टेशन हूँ पर अभी ना मैं रत्नागिरी में नहीं नहीं उसने हाँ जब पुलिस को पुलिस ने जब उस लड़के को फ़ोन किया तब जाके वो आया हाँ किया था क्या? वो कहता कि हाँ मेरे फ्रेंड है हाँ ये मेरी हेल्प करता था मींस मेरे से बात करने के लिए जनशक्ति ऐसी बुलंद आवाज मुझे रत्नागिरी खबरदार